अगर एक आपको ना सच में अच्छा एडिटिंग सिस्टम बनाना है, ठीक है ना? तो एडिटिंग सिस्टम में भी अभी क्या मैटर करता है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है? आपका सीपीयू और आपका रैम और आपका एसएसडी ये बहुत अच्छा होना चाहिए। मतलब जिसमें सीपीयू, रैम और एसएसडी में क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि सीपीयू आपको टॉप नॉच लेना है, आपको रैम में ज़्यादा पैसा खर्चा करना है, मतलब आपको ज़्यादा से ज़्यादा रैम लेना है, 32 जीबी, 64 जीबी ऐसे ज़्यादा रैम लेना है, जिसमें आपका अच्छा मेमोरी का फीडबैक मिले आपको जब भी आप 4K वगैरह 8K रेंडरिंग करते हो, मतलब रेंडरिंग का काम करते हो। उसके साथ में आपको अच्छे वाले एसएसडी लेने चाहिए। उसमें कैसा होता है, एकदम नेक्स्ट जेन, मतलब 10,000 एमबी स्पीड मिलना चाहिए उसमें। उसमें क्या होता है आपका जो, जब भी आप स्क्रब करते हो, एडिटिंग करते हो, जब भी आपका टाइमलाइन स्क्रब करते हो ना, तभी बिल्कुल भी आपको लैग नहीं मिलता। तो अगर आपको लैग फ्री एडिटिंग करना है ना, तो ये 3 चीज़ों पे ध्यान देना। उसके बाद अगर आप बेसिक सा कोई भी 8 जीबी वाला ग्राफिक कार्ड, 6 जीबी वाला ग्राफिक कार्ड लोगे ना, तो भी आपका काम आराम से चल जाएगा और आप आराम से 4K वाले वीडियोज़ आराम से एडिट कर सकते हो।